उनके लिए एक मैं एक्सरसाइज बताता हूँ। ये वो वोकल मसल इनके लिए बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त वो एक्सरसाइज होगी। उससे आप ये करने से कुछ अर्सा 10-15 दिन बाद आपको पता चलना शुरू हो जाएगा कि आपकी ना वो खराटे आस्ते आस्ते कम होने शुरू हो जाएंगे। तो करना ऐसा है कि आपने ये दोनों हाथ इधर रखने हैं, एक दफ़ा लंबा सांस बाहर निकालना है, एक्सहेल करना है। ये आप 5 दफ़ा 10 दफ़ा कर सकते हैं। आपको ये यहाँ पे प्रेशर पड़ेगा जब आप एक ये जो आवाज़ निकालेंगे ना, इसका यहाँ वोकल कॉर्ड पे प्रेशर पड़ेगा। उससे ना आपके जो स्नोरिंग है जिसको खराटे कहते हैं वो खत्म हो जाएंगे इंशाल्लाह। और दूसरी एक्सरसाइज बताता हूँ। ये 2 एक्सरसाइज हैं, इसमें ना आपने लंबे लंबे सांस लेने हैं, साथ एक्सरसाइज भी करनी है, लंबे लंबे सांस करने हैं और पंजों के बल करना है। उससे ये होगा आपके खराटे और जो स्नोरिंग है वो खत्म हो जाएंगे इंशाल्लाह। कीजिएगा दिन में 2 दफ़ा 3 दफ़ा 4 दफ़ा जितनी दफ़ा भी आप कर सकते हैं। 10-20 रेपिटेशन आप मस्ट है।